जय जिनेंद्र, जय भारत, जय जनशासन। ऑन बिहाफ ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ जेनोलॉजी, यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास, डिपार्टमेंट ऑफ जेनोलॉजी, श्री शंकरलाल सुंदरबाई साशन जैन कॉलेज फॉर विमेन, रिसर्च फाउंडेशन फॉर जेनोलॉजी एंड जैन हेरिटेज सेंटर्स बैंगलोर, आई वेलकम यू ऑल फॉर दिस ब्यूटिफुल इवनिंग। आई विश दैट आफ्टर यस्टरडेज इवेंट यू ऑल आर वेटिंग फॉर टुडेज इवेंट and to listen to today's lectures. So before we start the session, I request Ravichandran sir to start the Darshan Stuti. Over to you, Ravichandran sir. Darshanam Deva Devasya Darshanam Papanashanam दर्शनम् स्वर्गसोपानम् दर्शनम् मोक्षसाधनम् दर्शनेन जिनेन्द्राणाम् साधुनाम् वन्दनेन च नाचिरं तिष्ठते पापम् चिद्रहस्ते वीतराघमुखं दृष्ट्वा पद्मरागासमप्रभम् नैकजन्मकृतं पापम् दर्शनेन विनश्यति दर्शनम् जिनसूर्यस्य संसाराद्वान्तनाशनम् बोधनम् चित्तपद्मस्य समस्तार्थप्रकाशनम् दर्शनम् जिनचन्द्रस्य सद्धर्मामृतवर्षनम् जन्मदाहविनाशाय वर्धनम् सुखवारिधे जीवादितत्त्वं प्रतिदर्शकाय सम्यक्त्वमुख्याष्टगुणाश्रयाय प्रशान्तरूपाय दिगंबराय देवाधिदेवाय नमो जिनाय चिदानन्दैकरूपाय जिनाय परमात्मने परमात्मप्रकाशाय नित्यं सिद्धात्मने नमः अनन्तानन्त संसारा सन्ततिच्छेदकारणम् जिनराजपदाम्बोज स्मरणं शरणं मम अन्यता शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम तस्मात् कारुण्यभावेन रक्ष रक्षा जिनेश्वर न हि त्राता जगत्त्रये वीतरागात् परो देवो न भूतो न भविष्यति जिनेर्भक्तिर्दिने दिने सदा मेस्तु भवे जन्म जन्माकृतं पापं जन्म कोटि समार्जितं जन्म मृत्युर्जरामूलं अन्यते जिन दर्शना अन्यते जिन वंदना। Thank you, Ravichandran sir. This was the Darshan Stuti. So basically, this Darshan Stuti का meaning Priya ma'am ने बहुत सुंदर तरीके से अपनी परिवेशन में explain किया था. और क्योंकि हम सब मंदिरों के ही दर्शन अभी करने वाले हैं, तो किस भाव से हमें भगवान के दर्शन करने चाहिए, उसके लिए ये दर्शन स्तुति आप सबके समक्ष थी. So I once again welcome our chief guest, Shugan C. Jain, and our speaker, Dr. Shanti Swarup Sinha ji. First I shall introduce both these speakers. Dr. Shugan C. Jain is an information technologist by profession. He has started ISJS in 2005 to promote Jainism, to promote academic studies of Jainism and a new young breed of Jain scholars globally. He has organized more than 11 national seminars at national and international seminars, written 5 books and more than 50 papers. He was also instrumental in rehabilitating PVR Assets president and now 4 Jain schools in Valid City of Delhi. I would also like to add regarding ISJS, International School for Jaina Studies. Our HOD, Dr. Priyadarshana ma'am, is also closely associated with this ISJS along with Shugan sir. Shugan sir and Priya ma'am have trained so many foreign scholars, candidates,
professors in this International Studies for Jaina, International School for Jaina Studies, and they who are serving worldwide in different universities of the world, in parts of US and Canada. So we are very much privileged to have you here, Sugan sir, and we wish you all the very best for your future endeavors. We have also been privileged to organize seminar, national and international seminars, along with ISJS. So we welcome you, sir. And today's speaker is Dr. Shanti Swarup Sinha ji. Dr. Shanti Swarup Sinha. Again, we are privileged to welcome Dr. Shanti Swarup ji Sinha, who is a student of Maruti Nandan ji Tiwari. स्टूडेंट तो है ही बट अभी वो खुद प्रोफेसर है शांति स्वरूप जी सिन्हा तो ही इज प्रेजेंटली टीचिंग एज असिस्टेंट प्रोफेसर इन हिस्ट्री ऑफ विजुअल आर्ट्स एंड डिजाइन फैकल्टी ऑफ विजुअल आर्ट्स बनारस यूनिवर्सिटी ही हैज डन हिज एमए पीएचडी पीजी डिप्लोमा एंड हिज फील्ड इंटरेस्ट आर इन इंडियन आइकोनोग्राफी इंडियन आर्ट एंड वेस्टर्न आर्ट सो वी वेलकम यू सर he has done his postdoctoral research for more than 5 projects. He has written more than 5 books. And he has also presented papers in more than 50 journals. Aur iske alawa, Dr. Priyadarshana ji herself is closely associated with the Shanti Swarup ji Sinha. They have organized collectively a seminar in Vishakhapatnam. Which was specially for one of our Sadhvi ji's who is pursuing her PhD. And also, Shanti Swarup ji Sinha and Maruti Nandan ji, jo hai, wo itna achha field work karte hain. They go to places, they do field work. So you can feel the life in their work. Aur wo hum aaj unke PPT aur unke presentation ke through hum uska darshan karne wale hain. So I welcome you, sir, Shanti Swarup ji, sir. And now I request Sugan ji to please give his welcome to please give his address. Over to you, Sugan sir. Sir, please unmute yourself, Sugan sir. Please unmute yourself. Thank you. I'll speak briefly about Devgar because details will be talked about by Dr. Swarup and Dr. Shanti Swarup ji. Devgar belongs to the Arth province of central India, extending from Gwalior to Devgar in the states of UP, MP, and Rajasthan. It is located on the right banks of River Betwa on a sandy hill surrounded by lush green forest. And about 28 kilometers from Lalitpur. Devgar Hill complex can safely be said to be India's or perhaps the world's greatest collection of Jain images and temples. Almost all images here depict nude images of Tirthankaras and Digambar tradition, divinity and sadhu sadhis. Even though Jain art began in Mathura just before or during Kushan dynasty, that is 100 to 280, the new phase started during Gupta dynasty of northern and central India, that is 320 to 580. Gwalior and Devgarh became centers of Jain art during 700 to 800 and 850 to 1180. Both these areas represent a true Central Indian style of art. In fact, the whole area from Devgar to Lalitpur, including Chanderi, Saronji, Thubon, Jhansi, Sonagir, and on to Gwalior, has abundance of Jain temples and iconographic movement. If you go through this route, you will feel as if the whole world is Jain, with temples in almost every village. The Jain temples and art objects in this region were subject of Muslim atrocities and vagaries of weather and neglect. They were placed under the control of Jain community in 1930
by the imperial government. And the Jains tried to restore them and do something to beautify them. However, it was decided in 1950 that the improvement or the maintenance should be done according to UNESCO Heritage World Sites. And since then, Department of Archaeology and Archaeological Survey of India, they now ensure a proper restoration and security of the place. Friends, it's a unique experience to spend a day or more to enjoy the vast collection and ambience. I used to take away foreign students and spend a day there. And I did it for 3 years. Then I had to stop because of poor, you know, facilities from Gwalior to Devgarh for female travelers. I'm glad that Professor Shanti Swarupji is here. He, along with Professor Tiwari, have done a lot of research on Devgarh particularly. In fact, Professor Tiwari has written a book on Devgarh, which is like a textbook on the subject. And I'm sure, as a student of Jainism and Jain art, after this lecture by him today and tomorrow, you will yearn to spend a day at Devgarh and enjoy the real beauty of art, the ambience of the place. I welcome you all to this lecture and commend Professor Priyadarshanaji for her zeal in promoting Jain studies. Thank you all very much. Over to Dr. Shanti Swarupji. Thank you, Sugan sir. We thank you very much for being present today for our event. आपके आने से हमारे इवेंट की और शोभा बढ़ गई है. आपके साथ साथ मैं निर्मल जी का भी स्वागत करती हूँ जो कल भी हमारे साथ थे और आज भी हमारे साथ हैं. और मैं बाकी उन सब महानुभावों का भी स्वागत करती हूँ. मैं एक एक का नाम तो नहीं ले सकती अभी, बट सबका मैं हार्दिक स्वागत करती हूँ हमारे शो पे और इस इवेंट पे आने के लिए और हमारा उत्साह बढ़ाने के लिए. थैंक यू सर वंस अगेन. बिफोर सर डॉक्टर शांति स्वरूप जी कुछ स्टार्ट, आई वुड लाइक टू आस्क प्रिया मैम टू शेयर हर few words with all of us. Over to you, Priya ma'am. Thank you, Rajul. Thank you. I welcome Shanti Swarup ji and Shugan sir and all the audience members on behalf of all the organizations and on behalf of Nitin and Research Foundation and everybody. And of course, Rajul, our master of the compare today, is from Shasan College. She passed out as an MA from the department, and she submitted her PhD thesis for Viva. She's done a wonderful work and on Jaina logic, and now she's also employed as a faculty in Shasan Jain College. So thank you, Rajul. I would just say one thing, that from our department we arrange trips to different states, and with the help of Dr. Snehrani Jain from Sagar, we happened to visit all these places between Jhansi and Bhopal. Between Bhopal and Jhansi, we went to almost 10-15 places over a period of 1 week, and literally we were in tears when we went to Devgarh and Gyaraspur and all these places in Madhya Pradesh. I'm sure, as Shugan sir told, that you will all want to take up this trip after you will see Shanti Swarup Sinha ji's presentation. I'm sure you all are inspired to take a trip to Karnataka and take Nitin as your guide. And again, we look forward to Nitin's presentation on the last date. And of course, we will find a great guide in Shanti Swarup Sinha ji and MNP Tiwari sahab, whom I'm missing so much today. I wanted Tiwari sahab also to make a presentation, but due to some technical snag, he excused himself and he told Shanti Swarup is there, he will deliver it. So ye guru shishya ki jodi hai aur iske karan hame Devgarh ka itihas dekhne ko mila hai. So we look forward to your presentation, Shanti Swarup ji. And again, hum MP ka trip banane wale the. ये मार्च में हम लोग 25 लोग देवगढ़ जाने वाले थे. ये लॉकडाउन के कारण हमारी टिकट्स कैंसिल होनी पड़ी और वो सब स्टूडेंट्स आज आपको सुनना चाहते हैं और आपकी आंखों से देवगढ़ को देखना चाहते हैं. सो वेलकम शांति सर, वेलकम शुगन सर, एंड वेलकम ऑल द ऑडियंस मेंबर्स ऑन बिहाफ ऑफ ऑल द ऑर्गेनाइजेशंस ओवर हियर. थैंक यू राजुल, ओवर टू यू. थैंक यू प्रिया मैम.
So now I would not be an obstacle between Devgarh, Shanti Swarup sir and our audience. I request Shanti Swarup sir, main aapko request karti hun ki aap apne presentation ko shuru kariye. Thank you sir. Over to you sir. Vidit will screen share the PPT. सभी जिन्हें मेरी आवाज करा रही है क्या? हाँ सर, राजुल प्लीज रेस्पॉन्ड टू द स्पीकर. आप तरफ से संकेत मिले तो मैं सुनूं, मेरी आवाज क्लियर आ रहे? सर क्लियर है, सर क्लियर है. प्लीज स्पॉटलाइट शांति स्वरूप जी बिफोर ही बिगिंस हिज प्रेजेंटेशन. विदित एक मिनट के लिए आप रुक जाइए. मेरी आवाज क्लियर है एकदम? हाँ सर आपकी आवाज क्लियर है सर, यू कैन कंटिन्यू सर. सर आपकी आवाज क्लियर है सर, आप चालू करिए. शांति सर, आई थिंक मैम ही इज नॉट एबल टू हियर अस, इट लुक्स लाइक दैट. शांति स्वरूप सी आप क्लियर है? क्लियर है सर. एकदम क्लियर है सर आपकी आवाज, आप कंटिन्यू करिए सर, वी आर ऑल एबल टू हियर यू. आई थिंक वो हमसे हमें सुन नहीं पा रहे हैं. एग्जैक्टली मैम विल कॉल ऑन हिज मोबाइल एंड जस्ट गिव हिम अ कॉल मे बी. सर मैं शुरू हां सर आप शुरू कर सकते हैं. आप लोग रिटर्न में भेज दे ताकि मैं रुक करूं. जी जी सर. ओके से पहले सभी का जिनेंद्र और इस स्पेशल लेक्चर भी जो कैन हेरिटेज पर आधारित है उसमें हमने आमंत्रित के लिए आप सभी का बहुत बड़ा आभार. विशेष रूप से डिपार्टमेंट ऑफ जियोलॉजी यूनिवर्सिटी ऑफ द्रास यशस्वन जैन कॉलेज चेन्नई, रिचर्ड फाउंडेशन ऑफ जियोलॉजी चेन्नई और जैन हेरिटेज सेंटर बेंगलोर. मैं अपनी हार्दिक बधाई शुभकामनाएं देता हूं, उनका आभार भी व्यक्त करता हूं कि आपने मुझे मौका दिया. विशेष रूप से दर्शना बहन जी का आभार व्यक्त करता हूं जिन्होंने आप सबसे एक संवाद करने का मौका दिया. महत्वपूर्ण ये है हमें देव को क्यों लिखना चाहिए. देव की ऐसी क्या खास बात है जो कि जैन कला के जैसे एक विशिष्ट महत्व रहा है. पहली बात, भुवनेश्वर के उदयगिरी के गुफा हाँ गुफा ले चुके इतिहास विद्यार्थी हैं, इतिहास दृष्टि से अगर आयन करें तो 4th century BC में प्रथम बार जैन प्रतिमा उल्लेख करते हैं वो, और उसी प्रतिमा को कानपुर से प्राप्त जो वर्तमान में पटना म्यूजियम में संग्रहित है 3rd century BC का मौर्यन पीरियड का पॉलिश जो मूर्ति है वो जिन मूर्ति है, पहली जिन मूर्ति है, प्रथम बार इंस्क्राइब्ड एविडेंस मिलता है हाथी गुंफा से, इसलिए हाथी गुंफा इंपॉर्टेंट हो जाता है. उसी के साथ साथ लोहानीपुर से हमें जिन इमेज मिलती है वह इंपॉर्टेंट हो जाता है. अगर हम क्रमिक विकास की दृष्टि से एक टोटेलिटी में उसके डेवलपमेंट की बात करें तो, और इसके बाद उत्तर भारत और उत्तर भारत में खास करके मथुरा का इंपॉर्टेंस सर्वाधिक है, और मथुरा में भी कंकाली टीले से जो हमें अवशेष मिले हैं, जो अभिलेख मिले हैं,
वह महत्वपूर्ण बनते हैं जो प्रतीकों से लेकर मूर्तियों की एक यात्रा तय करते हैं। और केवल यात्रा तय नहीं करते बल्कि जैन मूर्ति विज्ञान की प्रगति पहचान और उसके एस्टेब्लिशमेंट में एक अहम रोल अदा करते हैं। और इस दृष्टि से हम सभी जानते हैं कि मथुरा का अपना बहुत बड़ा रोल है, खास करके जैन कला के संदर्भ में। और इस दृष्टि से सेकेंड सेंचुरी बीसी से 11th सेंचुरी एडी का जो काल है वह मथुरा कला और उसकी उसकी उन्नति, और उसी संदर्भ में पूरे भारतीय संदर्भ को हमें देखना पड़ेगा, क्योंकि मथुरा से जो बात आगे बढ़ी वह पूरे भारत में आगे बढ़ी, उसी के साथ साथ आगे बढ़ी। अगर हम श्रवण बेलगोल की बात करें वो भी हमारे लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि 3rd सेंचुरी BC चंद्रगुप्त मौर्य के साथ वो जुड़ता है और वो जुड़ के, लेकिन वहां पे कलात्मक प्रगति जो है वो 10वीं सदी के बाद होती है। जबकि संलेखना की दृष्टि से, तप की दृष्टि से, आचार्यों की दृष्टि से वह स्थान महत्वपूर्ण बन जाता है। कलात्मक दृष्टि से मथुरा एक विशेष स्थान रखता है। और मथुरा के बाद देवगढ़ पूरे भारत का अद्भुत केंद्र है, अनूठा केंद्र है। और क्यों केंद्र है? क्योंकि जैन कला की जो विकास यात्रा है वह विकास यात्रा यहीं से शुरू होती है 8वीं सदी से। और दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि देवगढ़ इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि यहां पर 8वीं सदी ईस्वी से लेकर लगभग 17वीं सदी ईस्वी यानी 8th सेंचुरी टू 17th सेंचुरी यहां पर लगातार कला गतिविधियां चलती रहती हैं, और जिसका आगे चलकर पूरे भारतीय कला में इसका अनुसरण किया जाता है। तो और अगर इस दृष्टि से विचार करें तो कला देवगढ़ को हमें क्यों देखना है? वह इसलिए देखना है क्योंकि यह अनूठा कला केंद्र है। यह कला केंद्र बहुआयामी सोच का परिणाम है। यह कला केंद्र कला में नवीन प्रयोग, और केवल नवीन प्रयोग नहीं, सतत प्रवाहमान गतिविधि यानी 8th टू 17th सेंचुरी रेगुलरिटी में विदाउट ब्रेक यहां पर हमें कला सामग्री मिलती है, इस दृष्टि से महत्वपूर्ण है। अगली बात कि शास्त्र सम्मत होते हुए यानी शास्त्र में रहते हुए यहां के कलाकारों ने, शिल्पियों ने, आचार्यों ने नवीन स्वरूप और नवीन अवधारणाओं को विकसित किया। अगली महत्वपूर्ण बात कि जैसा कि कल नितिन जी बता रहे थे कि तमाम जो कर्नाटक के कला केंद्र हैं उनमें रॉयल पेट्रोनेज हमें दिखाई पड़ता है, लेकिन देवगढ़ ऐसा कला केंद्र है जिसमें रॉयल पेट्रोनेज के बिना बिना किसी राजकीय समर्थन के पूरा का पूरा डेवलपमेंट दिखाई पड़ता है। और यह डेवलपमेंट आचार्य के निर्देशन में सामान्य जनों के द्वारा किया गया, यह उसे महत्वपूर्ण बना देता है। और यही नहीं, देवगढ़ सारस्वत साधना के केंद्र के रूप में विकसित हुआ, प्रयोग भूमि के रूप में विकसित हुआ और कार्यशाला के रूप में विकसित हुआ। इसलिए हमें देवगढ़ को देखना चाहिए, सुनना चाहिए, अध्ययन करना चाहिए। दूसरी बात, मैंने एक शब्द प्रयोग किया हुआ है, जैन कला तीर्थ। ये कला तीर्थ का क्या अर्थ है? जब तक कला धरोहरों के प्रति जागरूकता के लिए हम तीर्थ भाव से नहीं सोचेंगे तब तक हम अपने धरोहरों का विकास नहीं कर सकते। इसलिए देवगढ़ को तीर्थ भाव से सोचना पड़ेगा क्योंकि वह अमूल्य धरोहर है पूरे भारतीय संस्कृति की, जैन संस्कृति की तो है ही, जैन कला की तो है ही, लेकिन पूरे भारतीय संस्कृति की अमूल्य धरोहर है जो एक लंबे कालखंड से होकर गुजरती है। क्योंकि यहां पर हमें प्रागैतिहासिक काल से लेकर लगभग 19वीं 20वीं सदी ईस्वी तक के रेगुलरिटी में कला सामग्री मिलती है जिसमें जैन सामग्री की बहुलता है, इसमें कोई दो राय नहीं।
महत्वपूर्ण ये है कि हमें अब कला को, अपने कला धरोहरों को, जब तक हम तीर्थ भाव से नहीं सोचेंगे तब तक उनका विकास, उनका संरक्षण, उनका डेवलपमेंट संभव नहीं है। और इसके लिए सबसे पहले पहल करनी आपको पड़ेगी, जैन परंपरा के लोगों को करनी पड़ेगी। कम से कम वो अपने तीर्थ, अपने अपने इन धरोहरों तक पहुंचे, उनके विकास में, उनके जो इतनी बड़ी धरोहर है, आज ये पूरा देवगढ़ एक जंगल के क्षेत्र में है, केवल वहां के आसपास के लोग पहुंचते हैं, और वो भी केवल जब वहां पे मेला लगता है या कोई कार्यक्रम होता है तब पहुंचते हैं। क्या हम अपने लोगों को, बाकी लोगों को छोड़े, जब हम जाना शुरू करेंगे तो और लोग भी आएंगे। हम इसके द्वारा पर्यटन को विकसित कर सकते हैं, इसके द्वारा हम अपने धरोहरों को संरक्षित कर सकते हैं। क्यों? वह इसलिए जरूरी है कि कला और कलात्मक अवशेष वस्तुतः किसी धर्म, समाज अथवा उसके सोच या अवधारणात्मक विचारों का मूर्तमान रूप होती। सिद्धांत व्यवहार के द्वारा शास्त्र निर्मित होते, शास्त्र हमें निर्दिष्ट करते हैं, लेकिन शास्त्र की भाषा जन सामान्य तक उसी रूप में पहुंचे जैसा शास्त्र कहता है, यह संभव नहीं हो पाता। हम चेष्टा कर सकते हैं, उन तक पहुंचा सकते हैं, लेकिन इन्हीं शास्त्र सम्मत सैद्धांतिक बातों को कला अपने मौन में एक जन संवाद करती है, जन संवाद स्थापित करती है। और केवल जन संवाद वर्तमान में नहीं करती, वो भविष्य के लिए दिशा निर्देशित करती है। और जब हम इस दृष्टि से विचार करेंगे तो हमें अपने धरोहरों के प्रति सचेष्ट होना होगा। हम उन धरोहरों के लिए परेशान हैं जो कहीं और हैं, किसी और के कब्जे में है तमाम चीजें, लेकिन हम उन धरोहरों को भूल गए जो हमारे पास है, जिनकी हम सुरक्षा कर सकते हैं। और उसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है जैन कला तीर्थ देवगढ़। महत्वपूर्ण बात यह है कि देवगढ़ आपके उत्तर प्रदेश के ललितपुर में स्थित एक छोटा सा वन्य प्रदेश है, जंगलों से घिरा है, बेतवा नदी के किनारे है, लेकिन देवगढ़ भारतीय संस्कृति एवं कला का एक महत्वपूर्ण स्थल है। मैं भारतीय संस्कृति की बात कर रहा हूं, मैं केवल जैन संस्कृति की बात नहीं कर रहा हूं। वो इसलिए कर रहा हूं कि देवगढ़ लगभग 300 फीट ऊंची पहाड़ी पर स्थित एक किले के भीतर निर्मित जैन देवालय, देव मूर्तियों के लिए तो जाना ही जाता है, लेकिन ये अपने नाम देवगढ़, यानी जो देवताओं का गढ़ है, जो जिनों का गढ़ है, जो हमारे पूज्यों का गढ़ है, वह देवगढ़ की मान्यता संपूर्ण भारत में एक अद्वितीय कला के रूप में हुई है। और इस पर बहुत लोगों ने लिखा हुआ है, इस पे हीराचंद जैन जी ने, इस पे क्लास ब्रून जी ने, इस पे हमारे गुरुजी प्रोफेसर मार्तिन नंदन तिवारी जी ने, थोड़ा प्रयास मैंने भी किया हुआ है, सबने लिखा है। लेकिन जरूरत आज इसकी है कि हम देवगढ़ पहुंचे, जन समूह के साथ पहुंचे, उन्हें देखें, उन्हें समझें। और क्योंकि कोई भी कला अपने काल का एक प्रतिबिंब होती है, रिफ्लेक्शन ऑफ दैट पीरियड, यह महत्वपूर्ण है। हमें उस काल, उनकी संस्कृति, उस सोच, उस विचारधारा को समझना है तो उनसे संवाद करना होगा। मूर्तियां अपने आप में संवाद करती है। महत्वपूर्ण ये है कि यह स्थल अद्वितीय कला स्थल के रूप में तो जाना ही जाता है, और ये बेतवा नदी के दाहिने किनारे पर स्थित है। यहां पर हमें घाटियां मिलती हैं, गुप्त काल के तमाम अवशेष मिलते हैं, और गुप्त काल की दृष्टि से
खास करके वैदिक पौराणिक परंपरा की दृष्टि से तो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पर वह नींव का पत्थर रखा गया जो आगे आने वाले भारतीय कला के लिए एक आधार भूमि बन जाता है, तो इस दृष्टि से महत्वपूर्ण बनता है। देवगढ़ एक इसलिए भी जाना जाता है कि यहाँ कला का प्रवाह किसी न किसी रूप से लगभग प्रागैतिहासिक काल से, यानी हम अगर कम से भी कम रखें तो 10,000 ईस्वी पूर्व यानी 10,000 BCE टू 18th-19th century CE, इतना लंबा पीरियड किसी भी कला केंद्र का नहीं है जितना लंबा पीरियड इस कला केंद्र का है, इसलिए महत्वपूर्ण है। और इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि यहां पर वैदिक पौराणिक परंपरा, बौद्ध परंपरा और उसके बाद जैन परंपरा का एक वर्चस्व हमें दिखाई पड़ता है। यानी इसे हम कला तीर्थ तो कह ही रहे हैं, कला त्रिवेणी एलोरा की तरह हम इसे कला त्रिवेणी भी कह सकते हैं। जरूरत है आज इसके अपेक्षित विस्तार की। हम इस दृष्टि से सोचे कि समय आ गया है कि हम मंदिरों मूर्तियों को उनसे संबंधित पुरास्थलों को कला तीर्थ के रूप में सोचें, तभी उनका हम संरक्षण कर सकते हैं, उनकी सुरक्षा कर सकते हैं। कुछ संरक्षण करने का प्रयास देवगढ़ में भी हुआ और परिणाम ये हुआ कि भक्ति के आवेश में वहां पर जिस पर हमने निर्मल जैन जी को निर्मल जैन जी की तरफ को बताया था, और हमारा एक लेख जैन जीर्णोद्धार पत्रिका में प्रकाशित है जिनमें इस पे हमने विशेष प्रकाश डाला था कि जब हम जीर्णोद्धार के नाम पे कितनी हमने कलाकृतियों को विकृत कर दिया हुआ है, यह बात हमारे सामने आती है। चलिए तो हम ज्यादा बात न करते हुए, हमारे सामने मैंने क्यों कहा था इसे देवगढ़, सामने मेरे एक चित्र आपको दिखाई पड़ रहा होगा। यह चित्र है, यह चित्र आप देखें कि उपाध्याय का चित्र है, और उपाध्याय चूंकि दिगंबर हैं, यानी यह पूरी की पूरी जो पूरा का पूरा स्थल है यह दिगंबर परंपरा से संबंधित है। वह दिगंबर परंपरा जो जिसकी यात्रा शुरू होती है आपके लोहानीपुर से मथुरा होते हुए, लेकिन मथुरा में चेलक और अचेलक दोनों की परंपरा थी, वहां से डिसाइफर होता है श्वेतांबर और दिगंबर का, और दिगंबर की एक धारा देवगढ़ की तरफ बढ़ती है और देवगढ़ में अपना विकास करती है, तो महत्वपूर्ण इस दृष्टि से भी है। अब हम ज्यादा समय न लेते हुए सीधे पीपीटी से बात करें तो बात ज्यादा स्पष्ट होगी और ज्यादा संवाद उससे स्थापित किया जा सकता है। पीपीटी प्लीज। नेक्स्ट, जरा ये देखें आपके सामने जो पहला पीपीटी है यह कितना महत्वपूर्ण पीपीटी है। अगर इसे आप ध्यान से देखें तो यह किस रूट पे है, यह है ग्वालियर झांसी से लेकर सांची को जोड़ने वाले मेन रूट पे, यानी मध्य प्रदेश और आज विभाजित, ये उस विभाजन को ना देखें आज जो उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश का विभाजन है, बल्कि हम इस दृष्टि से देखें कि यह जो रूट है इस रूट के चारों किनारों पे, सेकंड प्लीज, नेक्स्ट, राइट। अगर इस पीपीटी में आप देखें इस स्लाइड में तो आपको स्पष्ट होगा कि देवगढ़ के पास जाखलौन, दुधई, चांदपुर, बूढ़ी चंदेरी, चंदेरी, सिरोन खुर, ललितपुर, ये टीकमगढ़ या वो स्थल हैं जो आज भी वन क्षेत्र में पड़े हुए हैं, गांव पूरी तरह गांव हैं, जंगल का इलाका है, और तमाम खंडित मूर्तियां अगर इनको बचाना है तो इनको बचाना है, क्योंकि ये मूर्तियां आज किसी के बैठने के काम आ रही हैं, किसी के न्यू में जाने के काम आ रही हैं, अगर बचाना है तो इन्हें बचाएं। नेक्स्ट प्लीज। अब थोड़ी हम देवगढ़ की बात कर लें।
देवगढ़ में प्रागैतिहासिक कालीन हमें, जो कि बेतवा नदी किनारे, हम पहले ही बता चुके हैं कि 300 फीट ऊंची पहाड़ी पर स्थित है, इसमें हमें राजघाटी, सिद्ध घाटी, ये घाटियां मिलती हैं, ये शैलोत्कीर्ण, इनमें हमें प्रागैतिहासिक कालीन पेंटिंग्स मिलती हैं और इसमें कुछ हमें स्टोन टूल्स मिले हुए हैं जो इसे और आगे ले जाते हैं, यानी लगभग 10,000 ईस्वी पूर्व तो ये निश्चित बनता है। उसके बाद जरा कंटिन्यूटी में देखें, गुप्त का, गुप्त काल से यहां पर विश्व प्रसिद्ध देवगढ़ का दशावतार मंदिर जो कि विष्णु को समर्पित है, 6th century, जिसमें हमें 3 विश्व प्रसिद्ध पैनल मिलते हैं, से साई विष्णु, नारायण, गजेंद्र मोक्ष और गंगा यमुना, तमाम मूर्तियां मिलती हैं, वह हम आगे इसको देखेंगे कि कैसे। इसके बाद उत्तर गुप्त काल यानी पोस्ट गुप्ता पीरियड में हमें वराह मंदिर मिलता है जो कि इसी पहाड़ी पे, वो तलहटी में, देवगढ़ का दशावतार मंदिर तलहटी में है, जबकि यह जो वराह मंदिर है यह उसी पहाड़ी पर स्थित है, उस किले के क्षेत्र में नहीं है, किले के क्षेत्र से बाहर है, लेकिन वराह मंदिर है, ये लगभग 7वीं सती का है और इस पे भी 3 मूर्तियां उसी तरीके से साई विष्णु, नारायण, गजेंद्र मोक्ष की मिली हैं, जो वर्तमान में म्यूजियम में सुरक्षित है। नेक्स्ट प्लीज। इसके अलावा अगर हम पूर्व मध्य काल की तरफ आए यानी लगभग 7वीं-8वीं सती ईस्वी, तो 7वीं-8वीं सती ईस्वी में हमें शैलोत्कीर्ण यानी रॉक कट फिगर मिलते हैं जो नाहर घाटी से मिलते हैं, सिद्ध घाटी से मिलते हैं और ये सारे उसी पहाड़ी के इर्द गिर्द गुफाएं हैं और इन गुफाओं में हमें एक मुख शिवलिंग, विष्णु, सूर्य, महिषमर्दिनी, गंगा यमुना, सप्त मातृका, और ये सप्त मातृका आगे आप चित्र में देखेंगे कि क्या महत्व है इनका। इसके अलावा नए अभी जो इस तीर्थ क्षेत्र को विकसित करने का जिन्होंने महत्वपूर्ण कार्य किया, स्वर्गीय मुरारी लाल जैन जी, जो हमारे बीच अब नहीं है, उन्होंने बड़ा परिश्रम किया है इस तीर्थ क्षेत्र को विकसित करने, लेकिन उनके इस काम को हमें आगे बढ़ाना है। उन्होंने हमें कुछ नए डिस्कवरीज भेजे थे, उसमें हमें 6 बुद्ध की मूर्तियां मिलती हैं जो धर्म चक्र प्रवर्तन और नरेटिव उसमें है यानी कथात्मक शैली में है, वो महत्वपूर्ण है। अब आते हैं 8वीं सती ईस्वी से जैन मंदिर और मूर्तियों का रेंज प्रारंभ होता है, यानी हम अगर शुरू करें तो प्रागैतिहासिक काल से लेकर गुप्त काल तक सामान्य, वो सभी कहें भारत के मूल उसमें, गुप्त काल में वैदिक पौराणिक परंपरा से, गुप्त काल के बाद पूर्व मध्य काल में वैदिक पौराणिक परंपरा और बौद्ध धर्म के अवशेष मिलते हैं और 8वीं सती से लेकर 17वीं सती तक लगातार जैन मंदिर और मूर्तियों का निर्माण होता रहा है। और ये जैन मंदिर बहुत बड़े डायमेंशन के नहीं है, छोटे डायमेंशन के हैं, लेकिन क्यों? क्योंकि ये प्रयोग की भूमि रही है, या एक तरीके से आप कह सकते हैं कि उसकी भूमि रही है जहां पर आप एक्सपेरिमेंट कर रहे थे आचार्यों के निर्देशन में, क्योंकि यह जो बेतवा नदी है या उस समय के व्यापार का प्रमुख मार्ग था, व्यापारी यहां से होकर गुजरते थे और जैन और व्यापार ये दोनों का अनुनासरी संबंध है, इसमें हमें अलग से कुछ नहीं कहना है। तो आचार्यों उपाध्यायों के निर्देशन में यह पूरा एक्सपेरिमेंट हो रहा था, जिसमें हमें 40 के लगभग मंदिर मिलते हैं और 20 से अधिक हमें मान स्तंभ मिलते हैं। और मान स्तंभ, कल नितिन जी बात कर रहे थे, मैंने एक प्रश्न किया था, वस्तुतः ब्राह्मण परंपरा के मंदिर यानी वैदिक पौराणिक परंपरा के मंदिर और जैन परंपरा के मंदिर में कोई अंतर नहीं होता, दोनों मंदिर समान होते हैं, आकार, प्रकार, निर्माण, हर दृष्टि से प्रकार एक समान होते हैं, अंतर अगर विशिष्टता होती है तो वह मान स्तंभों की होती है। और मान स्तंभ ऐसा नहीं है कि वैदिक पौराणिक परंपरा में मान स्तंभों की बात नहीं आई, गरुड़ स्तंभ की बात आई, तमाम चीजों की बात आई है, और आज भी आप जगन्नाथ मंदिर के सामने देख लें
पुरी के जगन्नाथ मंदिर में, वहां भी आपको स्तंभ मिलेगा गरुड़ स्तंभ के रूप में। तो वो लेकिन जैन मंदिरों में मान स्तंभों को विशिष्ट रूप में बनाया गया, या उसकी एक विशिष्टता है जिसे हम विशेषता के रूप में देख सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट प्लीज, इसके अलावा हमें लगभग 1500 के लगभग तीर्थंकर मूर्तियां मिलती हैं, 300 के लगभग हमें यक्षी, क्षेत्रपाल, बाहुबली, भरत मुनि, जैन आचार्य, उपाध्याय, यानी इसके अलावा लक्ष्मी, सरस्वती, नृत्य संगीत के दृश्य, यह वस्तुतः जो प्रेजेंट या कंटेम्परेरी जो सोसाइटी है उसको रिफ्लेक्ट करती है, और साथ ही साथ इस बात का भी हेलो शांति सर जी, सॉरी मैं बीच में बोल रही हूँ, 8:40 हो गया है, आधा समय हो गया है, इसलिए आपको खाली बोलिए। हाँ आप बोलिए, आधा घंटा और है आपके पास। हेलो, इमेजेस पर आ जाइए सर। मेरी आवाज आ रही सर? इमेजेस पर आ जाइए सर, विजुअल्स पर आ जाइए, विजुअल्स पर आ जाइए सर। हाँ विजुअल्स, विजुअल्स पर आ जाइए, आधा घंटा हो गया है, आधा घंटा और है। हाँ क्या रहे हैं सर? विजुअल्स पर आ जाइए, आधा घंटा हो गया, आधा घंटा और है आपके पास सर। आप करिए सर, आप चैट बॉक्स देख लीजिएगा सर। तो बात कर रहा था कि यहाँ पे हमाम, और इस बात इंस्क्रिप्शन की बात, तो इंस्क्रिप्शन एक लंबा रेंज है जो संबत 919 यानी 1008 ईस्वी से 1638 ईस्वी के लगातार। नेक्स्ट प्लीज। तो ये बातें हैं, प्लीज टाइम तरफ से हमें कम ना है। तो जो लास्ट है आप का, और की कर रहा का लेखक ईसवी शतक हमें ये संग्रहित है। सर आपकी आवाज ब्रेक आ रही है सर, थोड़ा ऑडियो ठीक कर लीजिए सर, और विजुअल्स पर आ जाइए सर। सॉरी टू इंटरप्ट सर, वी हैव टाइम की मर्यादा, इसलिए बोल रही हूँ सर। हेलो शांति सर जी, शांति सर जी, सर आप चालू रखिए सर, आप चालू रखिए सर। नेक्स्ट प्लीज। नेक्स्ट। देवगढ़ के दशावतार मंदिर की विशेषता यह है कि यह प्रथम नागर शैली का पूर्ण विकसित मंदिर है। यहीं से नागर, हम सभी जानते हैं कि तीन प्रकार के मंदिर हो, मंदिरों की रचना भारतीय संदर्भ में है, नागर, बेसर, द्रविड़, और उसमें यह महत्वपूर्ण है। और महत्वपूर्ण यह है कि प्रथम बार यहाँ पर ऊपर आप देखें कि जो डोर फ्रेम है उस पर गंगा और यमुना का अंकन ऊपर मिल रहा है, और यह परंपरा और आगे बढ़ती है। नेक्स्ट प्लीज। यह परंपरा और आगे बढ़ती है। देखें आप जरा देवगढ़ का सौंदर्य देखें कि यहाँ पे डोर लिंटल के ऊपर, डोर लिंटल में जो जिसे ललाट बिंब कहते हैं उसका अपना महत्व होता है। महत्व इसलिए होता है क्योंकि ललाट बिंब मंदिर के न होने की स्थिति में केवल ललाट बिंब ये बता देता है कि कैसे कैसे वह जो प्रेजेंट मतलब मंदिर है वो किसको समर्पित रहा होगा। नेक्स्ट प्लीज, नेक्स्ट प्लीज। ये दो विश्व प्रसिद्ध मंदिर मूर्तियां हैं,
इन पे बात न करके हम सीधे जैन परंपरा पे आते हैं, तो नेक्स्ट आप आगे बढ़िए क्योंकि समय कम है, नहीं तो इन सारे पे बात किया जा सकता है। नेक्स्ट प्लीज। यस, आप ये जो सारा देख रहे हैं इसमें इसी चार दीवारी जो लंबी लाइन खींची हुई है, ये है जो फोर्ट है वो चार दीवारी है, और इसी के भीतर यहाँ पे आपके 40 जैन मंदिर हैं, जिसमें सबसे बड़ा मंदिर है वो आपको सेंटर में दिखाई पड़ रहा होगा, वो है शांतिनाथ मंदिर। नेक्स्ट प्लीज। देवगढ़ का ये शांतिनाथ मंदिर सबसे, देवगढ़ का सबसे प्राचीनतम और सबसे महत्वपूर्ण मंदिर है और सबसे बड़ा मंदिर। महत्वपूर्ण क्यों है? नेक्स्ट प्लीज। राइट, जरा आप अब इसके ग्राउंड प्लान को देखें। ग्राउंड प्लान पे आप देखेंगे तो यह मंदिर सांधार प्रकार मंदिर है। दो प्रकार के मंदिर होते हैं, निरंधार और सांधार। सांधार अर्थ होता है जिसमें प्रदक्षिणा पथ गर्भगृह के साथ जुड़ा होता है, अंत प्रदक्षिणा पथ जिनमें होता है उन्हें हम सांधार, और जिनमें अंदर प्रदक्षिणा करने की व्यवस्था नहीं होती है उसे हम निरंधार शैली कहते हैं। जैसे देवगढ़ के दशावत मंदिर में प्रदक्षिणा अंदर नहीं की जा सकती, इसलिए वह निरंधार प्रकार का है। लेकिन इस मंदिर में पहली बार सांधार प्रकार का मंदिर आता है। बीच में जिन शांतिनाथ और गर्भगृह का ये अवस्था है, फिर आगे वो बरामदा युक्त पूरा का पूरा क्षेत्र है, और सामने मेन एंट्रेंस है और एंट्रेंस के साथ लगी हुई। लेकिन महत्वपूर्ण ये है कि पहली बार जैन परंपरा में 24 यक्षियों का प्राचीनतम अंकन इन्हीं के दीवारों पर हुआ है। आप किनारे किनारे देख रहे होंगे मयूरवाही, ज्वालामाली, भगवती, सरस्वती, चक्रेश्वरी, अपराजिता, पद्मावती करके। अब जब लास्ट तक आते हैं तो सुलोचना, सुमालिनी, बहुरूपिणी, श्रिया देवी, ये 24 की 24 यक्षियों की प्राचीनतम मूर्तियां और उनका संपूर्ण अंकन हमें पहली बार, और आप कह सकते हैं कि इसके बाद हमें मिलता है खंडगिरी में 24 यक्षियों का एक साथ सामूहिक अंकन और कहीं नहीं मिलता, इसलिए यह मंदिर और महत्वपूर्ण हो जाता है। नेक्स्ट प्लीज। और जरा इसका एलिवेशन देखें आप, आमलक है, कलश है, और दोहरे दीवारों की रचना, और साथ में किनारे वो जो प्रदक्षिणा पथ के लिए रास्ता है शानदार प्रकार का, उसका उसको कैसे बनाया गया, उसका एक स्वरूप है। नेक्स्ट प्लीज। राइट, ये चित्र दिखाने का हमारा मूल मतलब था कि जब यह प्रकाश में आया, कनिंघम ने जब इसे खोजा, ये प्रकाश में आया तब यह किस अवस्था में था, और वर्तमान में, और महत्वपूर्ण क्या है, उस समय भी यह शांतिनाथ मंदिर सबसे बड़ा था। सामने आप पोर्च देख रहे हैं और उसके बगल में आप मंदिर संख्या 15 देख रहे हैं। नेक्स्ट प्लीज। और ये पोर्च है, यह पोर्च महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण इसलिए है कि यह पोर्च लगभग यह उससे जुड़ा भी है और थोड़ा सा अलग है। जैसे आप श्रवण बेल गोल जब जाते हैं तो जो सामने आपको पोर्च मिलता है वह मूल मंदिर का हिस्सा ना हो के थोड़ा सा अलग है, ठीक उसी तरीके से यह मंदिर का हिस्सा है भी और उससे थोड़ा अलग भी है, तो यह उसका महत्व है। नेक्स्ट प्लीज। राइट, यह पोर्च महत्वपूर्ण क्यों है, जरा नीचे से ऊपर इसकी यात्रा करें आप। सबसे ऊपर भारवाहक, उसके ऊपर नीचे देखें आप, जैन तीर्थंकर नहीं है ये, यह बाहुबली हैं, और बाहुबली की विद्याधरियां वो उनसे जो लता वल्लरी हैं उनसे अलग कर रही हैं, और सेम डायमेंशन में बाहुबली के ठीक ऊपर कुबेर
और कुबेर के ऊपर गायन और नृत्य और गायन का अंकन, यानी एक तरीके से आप कह सकते हैं कि यह वेल्थ, स्पिरिचुअलिटी और प्लीजर या मनोरंजन, यानी समाज की जो तीनों आवश्यकताएं हैं, आध्यात्म भी, धन भी और मनोरंजन भी, इन तीनों को सांकेतिक रूप में किस तरीके से कलाकार ने उसमें व्यक्त किया है, उसका एक सुंदर रूप है। नेक्स्ट प्लीज। इसी शांतिनाथ मंदिर के अगर आप प्रवेश द्वार पे देखें, जो उसका ऊपर का डोर लिंटल है, मध्य में तीर्थंकर बैठे हुए हैं, यानी यह निश्चित रूप से यह मंदिर तीर्थंकर शांतिनाथ को समर्पित रहा होगा। लेकिन हमने पहले ही कहा कि यह मंदिर, मूल मंदिर जो है वह 862 ईस्वी का है और यह प्रवेश द्वार 994 ईस्वी का है, यानी यह मंदिर कई चरणों में बना। इसीलिए मंदिर की तिथि निर्धारित करते समय गुरुजी बार बार कहते हैं कि हमेशा इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि कोई मंदिर एक समय में नहीं बन जाता, इसके लिए उसके लिए एक निरंतर प्रोसेस होता है। इसलिए उसके मंदिर के डेट के निर्धारण में बड़ी सावधानी बरतने की आवश्यकता होती है। लेकिन इस मंदिर के प्रवेश द्वार की क्या महत्ता है, देखें, हम 8वीं सदी से चले थे और यहाँ पर आप देखें कि यहाँ पर तीर्थंकर के दोनों पार्श्वों में पैनल के रूप में नवग्रहों का अंकन है। ऊपर, सबसे ऊपर मांगलिक सपनों का अंकन है, उनके नीचे तीर्थंकर आकृतियों का अंकन है और दोनों किनारे पर, एक किनारे पर लक्ष्मी और दूसरे किनारे पर सरस्वती। तीर्थंकर मध्य में है और एक किनारे पर लक्ष्मी और दूसरे किनारे पर सरस्वती, इसके बड़े मायने हैं। और फिर यह जो है शांतिनाथ के मंदिर के गर्भगृह की यह शांतिनाथ प्रतिमा है। नेक्स्ट प्लेस। यह वर्तमान स्थिति और यह दो मूर्तियां आप कह सकते हैं कि शांतिनाथ और इस क्षेत्र में शांतिनाथ की बड़ी बड़ी मूर्तियां आपको मिलेंगी। कोई भी मूर्ति आपको 12 फीट, 10 फीट, 12 फीट से कम नहीं इस क्षेत्र से, पूरे मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के बॉर्डर से लगती हुई। उसका कारण है इस क्षेत्र में द्वंद का होना। उस द्वंद के समन के लिए शांतिनाथ, क्योंकि शांतिनाथ का जो लांछन है वो मृग है और मृग जो है वो शांति का प्रतीक है, तो उनकी प्रभावना से उस क्षेत्र में शांति स्थापना, यानी सामान्य जन भी जैन परंपरा से अलग नहीं था, वो जैन परंपरा से जुड़ा हुआ था, जिसका ये प्रमाण है ये मूर्तियां। नेक्स्ट प्लीज। राइट, मैं 24 यक्षियों की बात कर रहा था कि जो अर्लीएस्ट डिपिक्शन है 24 यक्षियों के, और केवल यही महत्वपूर्ण नहीं है, इन यक्षियों के ऊपर तीर्थंकर बने हुए हैं, इन तीर्थंकरों के साथ इन यक्षियों को उनके पूरे जो आइकनोग्राफिकल डिटेल्स हैं उनके साथ बनाया गया है, और यही नहीं, बाकायदा इंस्क्राइब्ड हैं, अभिलेख युक्त हैं, यानी इन्हें अलग से पहचानने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि अभिलेख ही ये बताते हैं कि कौन सी यक्षी कौन है। तो यह महत्वपूर्ण है, अर्लीएस्ट है 24 तीर्थंकरों यक्षियों का सामूहिक अंकन की दृष्टि से। ऊपर जिन बने हुए हैं और नीचे पूरे डिटेल्स के साथ अंकित हैं, वो अपने आइकोनोग्राफिक डिटेल्स के साथ, अपने वाहन, जो आयुध हैं, ये सारी की चीजों के साथ, और उसके साथ साथ इंस्क्राइब्ड हैं, इसलिए भी जैन कला की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण हो जाती हैं। नेक्स्ट प्लीज। नेक्स्ट प्लीज। यह मंदिर संख्या 28 है, 11वीं सदी ईस्वी का। अभी हम लोगों ने 8वीं सदी से यात्रा प्रारंभ की थी और 28वीं सदी में देखें, कोई बात नहीं, आप यहीं पे रहने दें। वो पुराने फोटोग्राफ थे, ये नए फोटोग्राफ हैं। इनमें अगर आप देखें तो यहां पर भी अब इस यहां पे परंपरा में बदलाव आ रहा है। द्वार पे
बीच में तीर्थंकर हैं और दोनों किनारे पे तीर्थंकर आकृतियां खड़ी हैं। साथ ही साथ वह नवग्रहों का पैनल है, लेकिन ऊपर ऊपर जो रथिका में है वह महत्वपूर्ण है कि तीर्थंकर नेमिनाथ को दिखाया गया है बैठे हुए, और बगल में सुपार्श्वनाथ और पार्श्वनाथ, जो नीचे का पैनल है उसमें देखें सुपार्श्वनाथ और पार्श्वनाथ खड़े हैं, और साथ ही साथ ऊपर पूरा का पूरा इसे मंदिर का रूप दिया गया है जो उसे और सुंदर बना देता है। और सबसे ऊपर अगर आप देखें तो जैन युगल की आकृतियां हैं, यानी जो तीर्थंकरों के माता पिता जिनको कहते हैं उनकी आकृतियां हैं जो इसे और महत्वपूर्ण बनाती हैं। नेक्स्ट प्लीज। ये कुछ और मंदिर हैं, मैंने पहले ही कहा था कि मंदिर बहुत बड़े नहीं हैं, लेकिन विशेषता क्या है, छोटे मंदिर हैं, एक तलीय मंदिर हैं और द्वितलीय, यानी डबल स्टोरेज भी आपको मंदिर यहाँ पे मिलेंगे जो एक्सपेरिमेंटल है। नेक्स्ट प्लीज। ये भी आप देख सकते हैं और मान स्तंभ के रूप में इसे ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लीज। राइट, थोड़ा यहाँ पे हम बात करना चाहेंगे। नितिन जी ने कल आपको सहस्त्रकुट इमेज दिखाया था। महत्वपूर्ण ये है कि देवगढ़ में सहस्त्रकूट चैत्यालय है, वो अलग से केवल इमेज नहीं है। आप उधर किनारे पे देखें वो सहस्त्रों जिनों को, यानी तीर्थंकर ऋषभनाथ बीच में बैठे हुए हैं, एक तरफ पार्श्वनाथ और एक तरफ सुपार्श्वनाथ, और सहस्त्रों जिनों को एक साथ आकारित किया गया है। और नीचे जो हमने शुरू में बात की थी गंगा और यमुना की बात, वह बनी वैदिक परंपरा में, जो कि देवगढ़ के दशावतार मंदिर पे ऊपर दिखाई पड़ती है, और यहाँ पर आप देखें कि यह गंगा यमुना अनिवार्य रूप से, चाहे वो वैदिक पौराणिक परंपरा के मंदिर हो चाहे वो जैन परंपरा के मंदिर हो, क्योंकि नदी जल की आवश्यकता, इन सारी चीजों को सभी ने समान रूप से समझा, और यही कारण है कि गंगा यमुना आपको यहाँ पर दोनों किनारों पर आपको नीचे दिखाई पड़ रही है। और ऊपर देखें तीर्थंकर आकृति है, और तीर्थंकर आकृति के एक पार्श्व में अंबिका है और दूसरे पार्श्व में आपको चक्रेश्वरी दिखाई पड़ रही है। यानी अब धीरे धीरे जो यक्षी कल्ट है वह भी डेवलप कर रहा है। नेक्स्ट प्लीज। अब आप देखें यहां पर 20 से अधिक हमने कहा कि मान स्तंभ मिले हुए हैं, और ये मान स्तंभ बहुत महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण इसलिए है कि ये बहुत बड़े नहीं है, 10 से 12 फीट, बहुत ज्यादा बड़े नहीं है, इतने ही बड़े हैं, कुछ थोड़े से और बड़े हैं, लेकिन महत्वपूर्ण क्या है, वो है वैरायटी, वो है चौमुखी का भाव लिए हुए हैं, वो है कि ये कई नवीन अवधारणाओं को बल देते हैं। जैसे पहले में देखें कि ऊपर कल आप आमलक, यानी वह मंदिर के शिखर का भाव, और नीचे वह लगभग 56-56 तीर्थंकर, और नीचे आप सबसे नीचे देखें अंबिका की मूर्ति है। दूसरे वाले में देखें यहाँ पर 4 तीर्थंकर की मूर्तियां चारों तरफ बनी हुई हैं, यानी वह जो सर्वतोभद्र प्रतिमा चौमुखी जिसकी चर्चा मथुरा में आती है, जिसके लिए सर्वतोभद्र शब्द मिलता है, यानी जो चारों तरफ से शुभ हो, चारों तरफ से मंगलकारी हो, चारों तरफ से आनंददायक हो, तो वह भाव यहाँ पर हमें दिखाई पड़ता है। ऊपर आप देखें, ऊपर फिर वो आपको कलश दिखाई पड़ेगा, आमलक दिखाई पड़ेगा, स्तूपिका दिखाई पड़ेगी, यानी वह भाव लिए हुए, और फिर कितना सुंदर बारीकी अंकन है। नेक्स्ट पे आए आप, फिर वह आपको वो चौमुखी का भाव। नेक्स्ट प्लीज। राइट, इस पे थोड़ा रोकिए आप, यहां पर आप देखें ऊपर तीर्थंकर और नीचे यक्षी होंगी या यक्ष होंगे या जैन युगल मूर्तियां होंगी। पहले स्लाइड में आप देख, पहले आकृति में देख रहे होंगे कि यक्षी बैठी हुई हैं, और वह यक्षी स्पष्ट रूप से आपको अंबिका के रूप में दिखाई पड़ रही है। दूसरे में
जो नीचे बनी हैं वह जैन युगल बने हुए हैं, और तीसरे चित्र में आपको पार्श्वनाथ और दूसरे तीर्थंकर आपको दिखाई पड़ रहे हैं। और आप अगर इसे जोड़ना चाहते हैं तो जो हमारा एम्बलम है, जो हमारी राष्ट्रीय पहचान है, सारनाथ का जो सिंह शीर्ष स्तंभ है जो चारों दिशाओं में है, यानी वो जो सर्वतोभद्र का भाव है, वह केवल एक परंपरा में नहीं, वो सभी परंपराओं में है, जिसका एक सुंदर उदाहरण है। और यह परंपरा लेके और आगे बढ़ती है, और लास्ट वाला अगर आप देखें कितनी सुंदर कार्विंग है ऊपर से नीचे तक उस सर्वतोभद्र और मंदिर के साथ, और ये सारे मान स्तंभ है। नेक्स्ट प्लीज। हाँ, देवगढ़ का सबसे ऊंचा सबसे बड़ा यह किसी जमाने में ऊपर ही रहा होगा, बाद में यह तलहटी में जो आज वर्तमान में जैन धर्मशाला है, जहां पे शाहू शांति प्रसाद जैन संग्रहालय है, वहां पर यह स्थापित है। यह अगर आप इस पूरे उसको देखें तो इसमें वही भाव जो मैं अब तक कहता चला आ रहा था, लगभग 10वीं 11वीं सदी की है ये। और नीचे से ऊपर तक देखें, कार्विंग की दृष्टि देखें, मान स्तंभ होते हुए भी उसमें मंदिर का भाव और उसमें सर्वतोभद्र का भाव, और ऊपर परंपरा वही है, ऊपर तीर्थंकर आकृतियां होंगी और नीचे यक्ष यक्षी या आप क्षेत्रपाल। नेक्स्ट प्लीज। जरा देखें कि ऊपर और नीचे है क्या। अब इसी का जरा हम डिटेल में आते हैं, वो स्तूपी का आमलक मंदिर का की संरचना, और उसके नीचे उस मंदिर में चारों तरफ चार तीर्थंकरों की रचना, और तीर्थंकरों के नीचे भारवाहक यानी उस मंदिर को उठाए हुए। और दूसरे चित्र में आए तो आपको स्पष्ट रूप से पद्मावती यक्षी दिखाई पड़ेंगी, यानी एक स्पेशल कल्ट अब डेवलप हो रहा है। पद्मावती के पार्श्व में आपको उसी मान स्तंभ के दूसरी तरफ आपको यहाँ पर अंबिका स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ेंगे, आम्रलुम्बी ऊपर बने होंगे दो तरफ से, और सिंह वाहन है, ये सारे आइकोनोग्राफिक डिटेल्स हैं। और तीसरी तरफ जरा नीचे वाला आप चित्र देखें तो उसमें चेन है, स्वान है, दंड है, और ये है हाथ में सर्प है, ये है क्षेत्रपाल। यानी इन सारे चीजों को वह उसके साथ बना रहे थे, यानी वह पूरे मान स्तंभ को एक तीर्थ भाव के रूप में सोच रहे थे, और केवल स्तंभ के रूप में उनके बनाने का वो नहीं था, उसे भी वही महत्व दे रहे थे जो मंदिर और मंदिर में मूर्तियों का महत्व था। नेक्स्ट प्लीज। मंदिर संख्या 15, मैंने पहले ही कहा था कि मंदिर संख्या 15, आपने ठीक कहा है कि क्षेत्रपाल गार्डियन ड्यूटी के रूप में जाने जाते हैं, क्योंकि समय कम है इसलिए हम हर पे चर्चा नहीं कर सकते, इसलिए बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। तो ये मंदिर संख्या 15 की जो पहली मूर्ति है, जरा जो बॉडी ट्रीटमेंट है उसे देखें, कितनी सुंदर शरीर रचना है, चेहरे पे स्मित मुस्कान, हल्की सी स्मित मुस्कान, जो कि आध्यात्मिक मुस्कान जिसे कहते हैं, प्रभा मंडल सादा, त्रिछत्र सादा, आसन, और उसके नीचे एक तरफ यक्ष और दूसरी तरफ यक्षी, और यक्ष यक्षी के रूप में सर्वानुभूति और अंबिका अंकन, क्योंकि बालक आप गोद में देख रहे हैं। तो यह सबसे सुंदर, और यह पूरी तरह गुप्तकालीन जो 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 आइडियोलॉजी है उसको बिलोंग करती है, उस पे आधारित है। लेकिन वही 12वीं दूसरी मूर्ति देखें, जिन मूर्ति है मंदिर संख्या 21 में है, 10वीं सती की है, लेकिन 8वीं से 10वीं सती तक आते आते देखें मूर्तियां थोड़ी बोझिल हो गई, उसमें कुछ ज्यादा एलिमेंट्स शामिल कर लिए गए। वह जो सौंदर्य था जो कि मंदिर संख्या 15 में आप देख रहे थे, थोड़ा सा सौंदर्य तीर्थंकर ऋषभनाथ है, कंधे पे आप जटाएं देख रहे हैं, आसन ज्यादा अलंकृत हो गया, प्रभा मंडल भी ज्यादा अलंकृत हो गया, त्रिछत्र और कई सारी आकृतियां उसमें वो, तो यह समय के साथ होने वाले विकास और परिवर्तन। नेक्स्ट प्लीज। राइट,
अब आप देखें दसवीं ग्यारह पार्श्वनाथ की मूर्तियां हैं, एक क्यों इन्हें देख के कौन मोहित नहीं हो जाएगा, वो जैन परंपरा से हो ना हो, शिल्प का यह अद्भुत सौंदर्य हम क्यों किसी एक के लिए बांध के रखें, हम सभी के लिए खोल के रखें, हम आमंत्रित करें देखें भारतीय संस्कृति की, उनकी शैली की, उनकी कला की, उनके उन शिल्पियों की वह अद्भुत रचना, उस मनसा की, उस विचार की। महत्वपूर्ण ये है इनका शारीरिक सौंदर्य, पीछे सर फणों की जो कुंडलियां हैं वो किस तरीके से विस्तारित होती हैं और बिना तीर्थंकर को स्पर्श किए उनके ऊपर छत्र करती हैं, क्योंकि कमठ कमठ के आक्रमण से बचाने के लिए ये हम सभी जानते हैं कि पार्श्व ने उनके ऊपर छत्र धारण किया था, और उसके साथ साथ तीर्थंकर के जो जो अष्ट प्रातिहार हैं वो भी साथ में संलग्न हैं। नेक्स्ट प्लीज। राइट, केवल एकल मूर्तियां नहीं बनी, बल्कि हमने कहा था ये प्रयोग की भूमि है, और यह प्रयोग की भूमि आप देखें कि एकल मूर्तियां तो बनी तो द्वितीर्थी मूर्तियां भी बनी, और द्वितीर्थी मूर्तियां बनने के बावजूद भी वह सारे तीर्थंकरों के जो अष्ट प्रातिहार हैं वह उनके साथ साथ ही साथ उनके साथ जोड़ते चले गए। एक एक मूर्तियों पे बात की जा सकती है, लंबी बात की जा सकती है, लेकिन समय की कमी देखते हुए नेक्स्ट प्लीज। अब मैं क्यों बात कर रहा था, यहां पर जो पहली मूर्ति है वो है नेमिनाथ की, देवगढ़ से 11वीं सदी की। कॉर्नर में आप एक मूर्ति देख रहे हैं, वह मथुरा से है, नेमिनाथ की है, 11वीं सदी ईस्वी की है। और नीचे एक आप पैनल देख रहे हैं, वह भी नेमिनाथ के जीवन चरित्र से संबंधित है, वह 12वीं सदी ईस्वी की है, कुंभारिया से है, शांतिनाथ। अब जरा कंपेयर करें, नेमिनाथ के लांछन तय हो चुके थे, लेकिन नेमिनाथ का कृष्ण से संबंध की बात हरिवंश पुराण करता है, त्रिशस्सला का पुरुष चरित कहता है, समवायांग सूत्र में आता है, और अन्यान जो आगम ग्रंथ हैं वह कृष्ण वासुदेव कृष्ण के साथ नेमिनाथ की चर्चा करते हैं। यहां पर आप देखें जो पहली मूर्ति है पार्श्व में सर्प फणधारी हलधरधारी बलदेव आपको दिखाई पड़ रहे हैं, और दूसरी तरफ चतुर्भुज कृष्ण आपको दिखाई पड़ रहे हैं। यानी नेमिनाथ की पहचान बलदेव और वासुदेव कृष्ण के संयोग से शंखलांछन तो है, लेकिन उसके द्वारा भी पहचान संभव है, जिसकी परंपरा हमें देवगढ़ में 34वीं सदी में दिखाई पड़ती है, बटेश्वर में थोड़ा और पहले दिखाई पड़ती है, लेकिन वही परंपरा देवगढ़ में कंटिन्यू करती है, और वह देवगढ़ जो है अपने डेवलपमेंट को लेकर आगे बढ़ता है। फिर अगर आप देखें कि वह परंपरा आगे कुंभारिया तक बढ़ती है, जहां की उसकी सीलिंग में आप देखें कि नेमिनाथ के इस रूप को दिखाया गया, जहां पर आप पहली लाइन को छोड़ दे दूसरी लाइन में देखें कि राजीमती वो कलश के साथ खड़ी है, कलश यानी विवाह मंडप साथ में खड़ी है, राजीमती वेट कर रही हैं, लेकिन केज में पिजरे में बंधे हुए पशु को देखकर वह वापस लौटते हैं। और नीचे वाले में देखें वह नेमिनाथ अपना पंच मुष्टि केश लुंचन का अंकन है, और सबसे नीचे उसके बगल में एक ताल वृक्ष है, और उसके पास वो खड़े होके तपस्या रत हैं। यानी पूरा जो नरेशन है, जो पूरी कहानी है, जिसे संकेत में देवगढ़ का कलाकार व्यक्त कर रहा था, उसी कथा को कुम्हारिया का कलाकार पूरे नरेटिव के साथ सीलिंग में व्यक्त कर रहा था। नेक्स्ट प्लीज। मैंने कहा था कि देवगढ़ का कलाकार बहुत प्रयोग धर्मी था, और देवगढ़ सारस्वत साधना का केंद्र है, जिसका पहला उदाहरण है आपके सामने जो पहली मूर्ति है तीर्थंकर ऋषभनाथ। नीचे देखें तीर्थंकर के साथ दो तीर्थंकर आकृतियां, एक तीर्थंकर ध्यान मुद्रा में है, दो कायोत्सर्ग में है।
दो ही मुद्राएं तीर्थंकरों के लिए निर्धारित हैं। नीचे दो उपाध्याय आपस में शास्त्र चर्चा करते हुए दिखाए गए हैं, सामने पोथी भी है और हाथ में शास्त्र है। आचार्य के लिए शास्त्र की आवश्यकता नहीं होती, अगर आचार्य दिखाए जाएंगे तो उनके हाथ में पुस्तक नहीं होगी, पोथी नहीं होगी। और इस दृष्टि से हम देखें तो उन्हीं के सम्मुख, उन्हीं के साथ, उन्हीं के नीचे, उन्हीं के, और यहाँ पर लांछन भी, वृषभ लांछन भी बना हुआ है। तो यहाँ पर शास्त्रचा यानी महत्व क्या है, वह सारस्वत साधना का केंद्र था। और इस मूर्ति का एक और महत्व है, यह एक कंपोजिट मूर्ति है। क्यों कंपोजिट मूर्ति है, क्योंकि आप देखें कि चारों तरफ 24 की एक बात है, इसमें 24 तीर्थंकरों का आपको अंकन दिखाई पड़ेगा। और साथ ही साथ नीचे पीठिका पे अगर आप देखें तो एक तरफ आपको अंबिका मिलेंगी आम्र वृक्ष के नीचे, गोद में बालक आम वृक्ष के नीचे, दूसरी तरफ आपको चक्रेश्वरी मिलेंगे, हाथ में चक्र है, किरीट मुकुट है और गरुड़ वाहन, मानव गरुड़ वाहन पर वो आरूढ़ है। यानी देवगढ़ का कलाकार एक्सपेरिमेंट भी कर रहा था, जो कि बाद में आगे चल के तमाम एक्सपेरिमेंट इसके कारण है, वो सामाजिक कारण है कि सारे तीर्थंकर एक ही हैं, इस भाव को निष्पादित करने के लिए। यानी इसमें हम एक तरीके से कह सकते हैं कि यह आदिनाथ के साथ, नेमिनाथ के साथ ही साथ उपाध्यायों और उनके महत्व को दर्शाता है। और जरा ऊपर आए, ऊपर यह एक स्त्री आकृति लेटी हुई है, वह वस्तुतः तीर्थंकर की माता है। क्यों माता है, क्योंकि ऊपर आप पट पे देखें तो तीर्थंकरों की आकृतियां बनी हुई हैं, पार्श्व में तीर्थंकरों की आकृतियां बनी हुई हैं। और महत्वपूर्ण क्या है, देवगढ़ के दशावतार मंदिर पे शेषशायी विष्णु वाली प्रतिमा में जिस तरीके से लक्ष्मी विष्णु का पैर दबा रही हैं, ठीक उसी प्रकार से माता का पैर दबाते हुए एक एक स्त्री परिचारिका को दिखाया गया है। संभावना गुरुजी ने, हमारे गुरुजी ने व्यक्त की थी कि यह हो सकता है अजितनाथ की माता रही हो, क्योंकि पीठिका पे दो गजों का अंकन है, सिंहासन का प्रतीक तो दो सिंह है ही, लेकिन उनके पार्श्वों में दो गजों का अंकन है। और गज हम जानते हैं कि अजितनाथ का लांछन है, और इस दृष्टि से ये अजितनाथ की माता हो सकती है, ऐसा हमारे गुरुजी का मानना था और हम भी इस बात को उसी तरीके से मानते हैं। नेक्स्ट प्लीज। फिर हमने कहा था कि धीरे धीरे अब कल्ट डेवलप हो रहा है, वही जो 24 से अच्छी छोटे 24 पूरे दीवार शांतिनाथ मंदिर के दीवारों पर उत्कीर्ण है, अब उनका धीरे धीरे कल्ट। अब यहां पे देखें अंबिका, नेक्स्ट प्लेस चक्रेश्वरी, फिर आप अंबिका, और अंबिका के बगल में क्षेत्रपाल यानी वो रक्षक देव, और साथ में साथ नेक्स्ट प्लेस फिर चक्रेश्वरी के कितनी महत्वपूर्ण, और कितनी वह जो द्विभुज से शुरू हुई थी वह विंशति भुज तक पहुंच जाती हैं, 20 आर्म हो जाती हैं। नेक्स्ट प्लेस यूनिकनेस ऑफ देवगढ़ केवल प्रयोग नहीं करता बल्कि उसका आधार रखता है। मध्य की मूर्ति, बाकी दोनों मूर्ति आप जानते हैं, एक श्रवण बेल गोल से है और एक देवगढ़ से ही है, नेमिनाथ की मूर्ति है और श्रवण बेल गोल की बाहुबली की मूर्ति है, मध्य की मूर्ति बाहुबली की मूर्ति है। लेकिन यहाँ पर विशेषता क्या है, यहाँ पर विशेषता यह है कि इस मूर्ति में तीर्थंकरों के समान त्रिछत्र से सुशोभित किया गया। और पार्श्व में कौन बैठे हुए हैं, पार्श्व में बैठे हुए हैं भरत, उनके बड़े भाई, जो चक्रवर्ती थे और जिन कारणों से आपको तपस्या में जाना पड़ा। आज उस स्थिति ये होती है कि उस तपस्या के वशीभूत होके उन्हें स्वयं उनके चरणों में आना पड़ता है। नेक्स्ट प्लीज। तो ये प्रयोग करता है देवगढ़ का कलाकार। देखें और क्या प्रयोग करता है, और आगे बढ़ता है वो केवल तीर्थंकर के समान नहीं रखता,
तीर्थंकर के समान वह अष्ट प्रातिहार ही नहीं रखते बल्कि तीर्थंकर के समानांतर खड़ा कर देता है, यानी तपस्या पूरा जो डेडिकेशन है वह यह बात यह मूर्तियां कहती हैं कि आपकी डेडिकेशन आपका आपका वह चिंतन वह उस समय वहां तक पहुंच सकता है जहां तीर्थंकर पहुंच चुके हैं, यानी आप में तीर्थंकर बनने की पूरी संभावना है। यह जबकि जबकि हम सभी को पता है कि ये बाहुबली केवल ही है, तीर्थंकर नहीं है, लेकिन उस बात उनकी उनकी प्रभावना के कारण आप देखें कि यहाँ पर तीर्थंकरों के समान समान पेडेस्टल पे खड़ा करते हैं। त्रिछत्र अष्ट प्रातिहार के वो तमाम सिंहासन यक्ष यक्षी वो तमाम चीजें उसके साथ इस मूर्ति में जोड़ते हैं। और केवल यही नहीं, नेक्स्ट मूर्ति देखें जिनवाणी सरस्वती, सरस्वती का पर्सोनिफिकेशन होता है, वो जिनवाणी का पर्सोनिफिकेशन होता है और यहाँ पर तीर्थी मूर्तियों में उनके साथ खड़े करते हैं। यह भी देवगढ़ का देवगढ़ के आचार्य उनके शिल्पी का सामर्थ्य था और वही कर रहे थे। नेक्स्ट प्लीज। हाँ, वह भरत जो एलोरा में और देवगढ़ में उनके एलोरा में सपत्नी बाहुबली के चरणों में है, उनकी प्रार्थना करने आए हैं। देवगढ़ में आपने देखा कि उनके चरणों में बैठे हुए हैं। अब जब उन्होंने सब राजपाट छोड़कर तप की ओर आगे बढ़ना शुरू किया तो स्वयं उसी श्रेणी में आ जाते हैं, बाहुबली की श्रेणी में। और आप देखें कि ऊपर त्रिछत्र, देव दुंदुभी और उनके जो 14 चक्रवर्ती के जो 14 रत्न है, वह कुबेर हैं, धन है, चक्र है, असी है, मसी, ये सारी चीजें वह उनके चरणों के पास, क्योंकि बिना इसके त्यागे वह वहां तक नहीं पहुंच सकते। तो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि देवगढ़ का शिल्पी केवल नवीन प्रयोग नहीं कर रहा था, समाज को दिशा निर्देशित भी कर रहा था। नेक्स्ट प्लीज, नेक्स्ट प्लीज। हाँ, ये सरस्वती वैदिक पौराणिक परंपरा में सबसे पहले सरस्वती का जिक्र आता है। जैन परंपरा में उन्हें जिनवाणी, जिनकी अधिष्ठात्री देवी कहा गया, इन्हें वाक कहा गया, इन्हें इन्हें सरस्वती कल्प और ये सब तो बहुत बात की रचना है, लेकिन जो सबसे पहली मूर्ति सरस्वती की बनती है वह जैन परंपरा में ही बनती है। वो जो सबसे किनारे सबसे ऊपर आपको दिखाई पड़ रही है, ये लोहानीपुर से है, 132 ईस्वी की यह सबसे पहली मूर्ति है, अब तक ज्ञात सबसे प्रथम मूर्ति है सरस्वती की। और जो सबसे सुंदरतम मूर्ति है वह भी जैन परंपरा की है, पल्लू की है, जो आप उसी के ठीक नीचे देख रहे हैं। वर्तमान में यहाँ पे जो मध्य वाली मूर्ति है ये देवगढ़ से मिली, लेकिन सौंदर्य देखें इस मूर्ति का, हाथ खंडित है, कुछ भी नहीं है, लेकिन सरस्वती के रूप में पहचान पीठिका पर आप मयूर देख सकते हैं, लेकिन अगर आप वर्तमान में जाएंगे तो यह मयूर आपको नहीं दिखेगा, क्योंकि इसे पेडेस्टल में वहां पर सीमेंटेड दबा दिया गया है, क्योंकि हम अपने अज्ञान में नहीं जानते इन मूर्तियों का क्या महत्व है और ये कर गुजरते हैं। लेकिन इस मूर्ति का महत्व क्या है कि मैं कह रहा था कि ये सारस्वत साधना का केंद्र है। आप देखें कि एक तरफ आचार्य और दूसरी तरफ उपाध्याय, मध्य में एक तरफ तीर्थंकर मूर्तियां हैं, बीच में देवी खड़ी हैं पूरे पूरे संयत सिंगार के साथ, सुंदर देह अष्टी, हाथ टूट चुके हैं लेकिन निश्चित रूप से वीणा धारणी रही होंगी जिस तरीके से हाथ की रचना है, नीचे पूजक आकृतियां हैं, वो सारी चीजें हैं। लेकिन महत्वपूर्ण क्या है, महत्वपूर्ण है कि इनकी पहचान हो जाती है जो एक तरफ आचार्य और दूसरी तरफ उपाध्याय, यानी पूरी जो सारस्वत परंपरा है उसके वाहक। नेक्स्ट प्लीज। कितना कहूं क्या कहूं, आप देखें कि इसके अलावा हजार हजार की संख्या में मूर्तियां दीवारों में जड़ी हुई हैं, यह तीर्थंकर इमेजेज हैं, ये यक्ष यक्षी की इमेजेज हैं, ये जैन युगल की इमेजेज हैं। अगर पूरे विकास यात्रा को समझना है तो देवगढ़ आना जरूरी है। नेक्स्ट प्लीज। उसे उसे देखना जरूरी है, उसे आकलन करना जरूरी है, और ये तभी संभव होगा
जब जैन समाज इसके लिए प्रयास करेगा नेक्स्ट। और इसी पे मैं अपनी बात को समाप्त करता हूं, आप सभी को धन्यवाद देते हुए। नेक्स्ट प्लीज कंक्लूड। मैं पहले ही ऑब्जर्वेशन पे नहीं जाता हूं क्योंकि मैं सारी बातें कर चुका हूं और आप सभी ने मुझे सुना, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू। बहुत बहुत आभार आपका शांति स्वरूप सर, जो आपने बड़े सुंदर तरीके से हम सबको ना केवल देवगढ़ के दर्शन करवाए, उनकी प्रतिमाओं के बारे में बताया, यहाँ तक कि उसके अंदर की जो स्पिरिचुअलिटी है उसको भी आपने हमें बहुत सुंदर तरीके से कन्वे किया। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत आभार सर। नाउ ओवर टू प्रिया मैम फॉर फर्दर प्रोसीडिंग ऑफ क्वेश्चन आंसर। ओवर टू यू प्रिया मैम। राजुल, थैंक यू राजुल। शांति स्वरूप जी, आपसे एक निवेदन है कि आपने हमें वो हेयर स्टाइल्स नहीं बताई देवगढ़ की। 70 हेयर स्टाइल्स है, वो थोड़ा सा बता दीजिए। ये मैम ऐसा है कि समय की बाध्यता थी, नहीं तो इस पे भी बात, केवल इसी पे हेयर स्टाइल पे ही बात हो सकती थी। एक दो स्लाइड में बता दीजिए, एक दो स्लाइड में बता दीजिए। स्लाइड लाइए, पीछे लाइए। विदित प्लीज गो बैक। खास करके देवगढ़ के दशावतार मंदिर का जो वो है उस पे आइए। सिर्फ आप लोगों का सिर्फ 2 मिनट लेंगे हम। There are more than 70 hairstyles depicted in the images which Shanti sir will show you just now. More than 70. Yes, more than 70. Right. एकदम आप और पीछे जाएं। देवगढ़ के दशावतार मंदिर पे आ जाएं। दशावतार, the first few slides, yeah. इसके पहले वन। इसके पहले वाले पे आए। राइट, अब आप देखें। नहीं और इसमें नहीं है। तीर्थंकरों के हेयर स्टाइल सर, मैं वो भी अंदर अंदर मिलेगा सर। हाँ। जी वो अंदर अंदर मिलेगा, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें देवगढ़ का जो ये है, जो कि आप द्वार शाखा पे देख रहे हैं, आप महिलाओं के जरा हेयर स्टाइल आप देखें, वो कितने प्रकार की है। और खास करके जो पुरुष का पूरे टर्बन को बांध के एक तरफ, वो जिसे हम कहते हैं कर्ली हेयर को, आजकल पार्लर जाके हेयर को अपने कर्ली करा के कुछ आगे लटकाते हैं, वह परंपरा आप देख सकते हैं। नेक्स्ट करके केवल तीर्थंकर उस पे आ जाएं। हाँ, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, खास करके जो शेषशायी विष्णु, जो पहली इमेज है, पहले वाले पे रोकें, शेषशायी विष्णु की जो इमेज है, जो नीचे आपको 6 आकृतियां दिखाई पड़ रही हैं, ये हैं मधुकैटभ और उनके 4 आयुध। इनके 4 आयुधों की विशेषता ये है कि ये चारों जो आयुध हैं उनके, यानी खड्ग, शंख, गदा और चक्र, इनकी पहचान इनके हेयर स्टाइल से होती है, क्योंकि इनके हेयर स्टाइल को इस तरीके से बनाया गया है कि उसमें गदा बना हुआ है, उसमें चक्र बना हुआ है, देवी के ऊपर गदा देवी है तो गदा की तरह उनका टर्बन बना हुआ है, चक्र पुरुष है तो उसके ऊपर चक्र बना हुआ है, वो बाल को ऐसे ही पूरी तरीके से दिखाए गए हैं। 6 आयुध नहीं है, 6 हेयर स्टाइल हैं, 2-4 आयुध हैं और 2 असुर हैं जो कि लड़ने के लिए आए हुए हैं, जिनका नाम है मधु और कैटभ, और 4 उनके आयुध हैं। नेक्स्ट और पीछे जाए, और आगे आए राय, और आगे खार करके वो जो मान स्तंभ वाला अंश है उसपे आ जाए। You have to come to the middle with it. You have to come to the middle. Yeah, where the Tirthankar images are there.
यक्षे एंड तीर्थंकर। और आगे इसके और आगे, आगे, आगे इसके आगे इसके आगे। अब आप इसमें देखें, इन मूर्तियों में अगर आप रहने दें, वहीं पिरुका रहने दें, पहले वाले पे इसके पहले वाले पे हमें, मैम आपने थोड़ा समय दिया होता तो मैं पहले ही, आपने संकेत कर दिया होता तो मैं हेयर स्टाइल पे भी साथ हो गया सर, ये सामने ही दिख रहा है सर। हाँ सामने दिख रहा है। तो आप देखें कि एक जो आठवीं सती की है उसकी हेयर स्टाइल कितनी संयत है, लेकिन जो दसवीं सती की है वो थोड़ा सा कॉनिकल हो गया। नेक्स्ट प्लीज। वेरिएशन यहाँ भी, ये तीन मूर्तियां आपके सामने हैं जिसमें से मिडिल और वन साइड, फर्स्ट एंड सेकंड और थर्ड की तो हेयर स्टाइल एक जैसी है, लेकिन फर्स्ट और सेकंड में आप अंतर भेद देख सकते हैं हेयर स्टाइल की तीर्थंकर मूर्तियों में। नेक्स्ट प्लीज। ठीक है सर। हाँ नेक्स्ट प्लीज। ओके सर, वील इनवाइट एवरीबॉडी टू देवगढ़ सर। अब यहां पर अगर केश रचना देखें तो तीन प्रकार के आपको केश रचना दिखाई पड़ रही है। एक तो धम्मिल केश रचना है, दूसरे केशबंद रचना है, और तीसरी ऊपर की तरफ जटा की रचना है जो कि आपको क्षेत्रपाल के रूप में दिखाई पड़ रही है। नेक्स्ट प्लीज। बाकी आप लोगों के पास पीपीटी है, आप इसे दिखा सकते हैं। यहाँ पे चक्रेश्वरी को देखें, चक्रेश्वरी एक तरफ आपको करंड मुकुट वाले स्टाइल में है, तो दूसरी तरफ आप थोड़ा सा जटाजूट का अंश भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट प्लीज। ओके सर, थैंक यू। ओके सर, ओवर टू राजुल। राजुल यस राजुल, कैन यू आस्क द थ्री क्वेश्चंस नाउ? सो थैंक यू सो मच शांति स्वरूप जी, it was a wonderful presentation. We really appreciate all the efforts that you have put in. We look up to you for more inspiration. You have done a marvelous work. I am sure everybody is impressed with this, what they have seen, and they are all going to go and visit Devgarh. I request all the panelists who are here over here. इस वार्ता की सार्थकता तभी है जब आप सभी देवगढ़ को विजिट करें। Yes. So I think had we had a live classroom, we all would have gone and hugged Shanti sir and fallen at his feet for the tremendous research he has done. Thank you, Shanti sir. We really love you. We really love your work. Thank you so much, sir. Thank you for having accepted our invitation and being a part of our show. So I would now like to request Rajul to ask the three questions from the audience and then the audience response. There are a lot of questions people want to ask you, Shanti sir. I'm not answering their questions on the chat box. They will ask you, sir. Yes, Rajul. As there's time constraints, we can directly go to the question answers, ma'am. Yeah. The questions responses from the responses. Audience. Yeah, so we are from not asking questions to the audience. 61 people joined and all the 61 stayed till the end, sir. Shanti, sir. All the 61 people stayed. Itna mesmerizing tha aapka presentation and Devgarh is so beautiful. Thank you so much, sir. Now I'll request. कल फिर मिलते हैं। हाँ, एक दो क्वेश्चन आप ले लेंगे सर, तीन क्वेश्चन। हाँ, बताएं। प्रभा जी का क्वेश्चन है कि जब तीर्थंकर सब पंचमुष्टि लोच कर लेते हैं तो इतने हेयर स्टाइल्स कैसे बताए गए हैं? द
The question is, when Tirthankars were all bald, so how hairstyles are depicted for Tirthankars? That is the question of Prabhaji Munot from USA. Prabhaji ko mera pranam. Prabhaji, baat ye hai ki kesh lunchan tap mein jaane se pehle ki sthiti. और जब वो तप में चले गए और तप की दो स्थितियां हैं ध्यान और कायसर, जब इन दोनों मुद्राओं में वस्तुतः तीर्थंकर मूर्तियां हमेशा आपको तप की मुद्रा में दिखाई गई हैं, यानी जब तप की मुद्रा में हैं तो स्वाभाविक रूप से उनके केस बढ़ेंगे और केस बढ़ेंगे तो वह एक स्वतः जो बढ़ने और उसका जो सौंदर्य है वह कहीं से उस पर आरोपित नहीं किया गया, बल्कि एक प्रकृति जन्य और चूंकि उनकी एक अपनी प्रभावना है, उस तपस्या की अपनी प्रभावना है, तो वो भी जो कुछ भी प्राप्त होगा वह प्रकृति प्रदत्त होगा, सौंदर्य युक्त होगा और स्वाभाविक है कि केस के विविध विन्यास हमें दिखाई पड़ेंगे। और यही पहला कारण बनता है कि तीर्थंकर ऋषभनाथ के साथ हमें जो पहली पहचान मिलती है वो केस लटे ही मिलती है। थैंक यू। Next question. Yes. Now I'll request anybody has a question can directly ask the presenter. Quickly, we'll just take two questions because samay ki seema hai. Yeah. Actually, I tried to unmute at that time. I could not. So, aap kya your question is answered. No. I'm just quickly clarifying. So, jab wo sadhana mein, jab wo dhyan mein the, to ye jo aap दिखा रहे हैं तो वो जो हेयर स्टाइल अपने आप बन जाते थे उनके, राइट? ऐसे ही कुछ कह रहे हैं ना? देखिए, एक चीज तो आप हम समझ लें कि कुछ चीजें हम उस समय हमारे तीर्थंकर के साथ क्या हो रहा था, वो कैसे दिख रहे थे, इसे हमने देखा तो नहीं, लेकिन हम अपने मन के भाव को उन मूर्तियों में आरोपित करते हैं। ठीक उसी प्रकार से आप देखें, श्वेतांबर परंपरा में तीर्थंकर मूर्तियों में अलग से आंख लगा देने की परंपरा है। ये देखो, ये भी कल भी था, राइट? अब यह परंपरा कोई शास्त्र निर्दिष्ट नहीं, लेकिन हम अपने और आज हम उनके उनके साथ पूरा चकाचौंध तमाम चीजें उनके साथ कर रहे हैं। निश्चित रूप से कलाकार जहां समय पाता है, जहां पे मौका पाता है, वह अपने ईश्वर को सुंदरतम दिखाना चाहता है, तो वह सुंदरता से केस रचना में वैविध्य स्थापित करेगा ही। यह उनके साथ था नहीं था यह अलग मुद्दा है, और खास करके गुप्त काल अपने केस रचनाओं के लिए, तो वैविध्य केस रचना के लिए, जिसपे प्रोफेसर वासुदेव शरण अग्रवाल ने, कभी आपको मौका मिले उनकी एक किताब है गुप्ता स्कल्पचर, आप पढ़ें उसे, उसमें इतने प्रकार की केस रचनाएं हैं। लेकिन इसका अर्थ ये हुआ कि हम मूर्तियां केवल धर्म को लेके साथ नहीं चल रही, वह अपने काल की सोच समाज तमाम चीजों को साथ लेके चल रही है, तो वह सब कुछ उसमें दिखाई पड़ेगा। हम देखते कैसे हैं ये हम पे निर्भर करता है। बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है सर, डॉक्टर जी देव कुमार सर एक प्रश्न है मैम, या राजन सर देव कुमार चक्रवर्ती। थैंक यू डॉक्टर प्रियदर्शना जी एंड थैंक यू ऑल ऑफ यू। Dr. Shanti ji, you made an excellent presentation, marvelous. Sir, please introduce yourself, sir. I am Dr. Devakumar, from Delhi, formerly Assistant Director General from Science, Indian Council of Agriculture Research, now a student of Jainism. Excellent, you really took to a divine level. I must thank you, and we knew about your Guruji. Excellent, it's amazing. I really thoroughly enjoyed listening to you. Some of the things you made a very good point about Kesh Lochan. In Adi Puran, there's a description, and when Bhagwan Adinath takes the Kesh Lochan, Devendra requests him, please stop, because you are Rishikesh, don't do more than that. So you made it a beautiful point, is an artistic view of it, because there is a gap between one Kesh Lochan to another Kesh Lochan. Second point you made, Shantiji,
that two munis doing, you know, the shastra in between. I think it is Bhutupalli and Pushpananda Acharya has been shown. Historically, there's a link is coming. Maybe your students could look forward to that. There is a book, you know, in between shastra in between, the Shatgandhakam Rachana, I think is being possibly shown. Another point I wanted to show, even in Sitarna Vasal, we saw that. You showed Bahubaliji one side and Adinath in between and then one. This is typical of three cavalries. Beachwale is Tirthankar, one is Ganadhar, another is Itar Kavali, the other Kavali we say. We see a lot of these symbolisms being repeated. Thank you so much. I thoroughly enjoyed. I have no words to thank you, sir. Thank you so much. Thank you, Dr. Priyadarshanaji. Thank you so much. Thank you, Dev Kumar, sir, for your response and observations. There is one question from Dr. Shobha Vartaman. She says, in the Shesha Shai sculpture, you showed about the Buddha. There is a Buddha and a Jinnah image on the top. Can you comment on that, sir? Shesha Shai Vishnu, Buddha and Jinnah image upar, at the upar, top? Shesha Shai image ke upar ek Jinnah image thi. नहीं, मैं आपको शो कर सकता हूँ. वन मिनट. विदित, कैन यू टेक दैट शेषशाही प्रेजेंटेशन? नो नीड. मैं आपको दिखाता हूँ. देयर इज वन इमेज ऑन द टॉप. आई सॉ इट सर. वी वांट योर कमेंट. मैं दिखाता हूँ. एक मिनट जरा समय दीजिए. ओके, सो कैन वी हैव समबडी एल्स रिस्पोंडिंग? एनीबडी हु वांट्स टू रेज अ क्वेश्चन और अ रिस्पांस टू द प्रेजेंटेशन टिल शांति स्वरूप जी शोज अस? Is Shugan Jain with us, Rajul, or he is left? Ma'am, tomorrow's lecture, ma'am. You can just brief everybody. Yes. Tomorrow, again, Shanti Swarupji will be with us and he'll take us to a trip to Khajuraho. You know Khajuraho for other reasons, but Shanti Swarupji will show you the real Khajuraho and the beautiful Jaina Parshvanath temple of Khajuraho. So please join us tomorrow. Yes, over to you, Shanti sir. One minute. थोड़ा लैपटॉप खोलने में थोड़ा समय लगा. नहीं सर, अपने पास वो दशावतार इमेज है ना सर, उसमें बता देंगे ना. उसमें छोटा दिखेगा ना, मैं इसमें बड़ा करके आपको दिखा सकता हूँ. एक चीज क्लियर कर सकता हूँ. जब मन में भाव आ गया है तो उसे स्पष्ट करना भी जरूरी. शोभा जी, कैन वी हैव योर रिस्पॉन्स? नितिन, शोभा जी, if I can quickly expand on my question. My question is, if the murtis are always depicting the bhav of the current artist, how would you know ki wo real Tirthankar jab jaise the waise hi dikha rahe hain ki nahi? Kyunki abhi ek matlab ek bhav na ye hota hai ki Tirthankar ki murti to अंतर ध्यान वाली होनी चाहिए, क्योंकि उस समय वो ध्यान में होते हैं. तो कुछ लोग कहते हैं कि आंखें खुली वाली वो एक्चुअली वीतराग की मुद्रा नहीं है. तो मेरा प्रश्न ये है कि मूर्तियां अगर सिर्फ आर्टिस्ट के मन की बात दिखा रही हैं, तो सच्ची बात कौन दिखाएगा? शांति सर, आप ये क्वेश्चन का आंसर देना चाहेंगे? सर, अवश्य देना चाहूंगा. और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है. आप मेरा लैपटॉप देख पा रहे हैं? पहले उस क्वेश्चन का उत्तर हो जाए. मेरा लैपटॉप दिख रहा है आपको? उसको कैमरा के सामने रखना है. राजुल जस्ट है गाइड. हाँ सर, अभी दिख रहा है सर. दिख रहा है ना? हाँ सर. ये ऊपर में यहाँ पे बड़े पकड़े रहना. यहाँ पे ये हैं कार्तिकेय अपने वाहन पे, ये हैं इंद्र, ये हैं ब्रह्मा और ये हैं शिव पार्वती के साथ नंदी पे. नीचे यहाँ पे ये मधु है, ये कैटभ है, ये खड्ग पुरुष, ये चक्र पुरुष, ये गदा देवी और ये शंख पुरुष. ये पहचान क्यों होती है? क्योंकि इन चारों के जो हेयर स्टाइल हैं वो ठीक उनके आयुध के जैसे बनाए गए हैं. क्लियर? अब मैम का जरा इसे पकड़.
मुझे लगता है कि वो जो अभी तक बात हो रही थी कि बुद्ध और तीर्थंकर बने हैं, वो क्लियर हो गया होगा फिलहाल। तो अब मैम की बातों पे आता हूँ। कलाकार को इतनी लिबर्टी नहीं थी कि वो अपने से कुछ कर ले। कलाकार आचार्य द्वारा निर्देशित होता था, आचार्य शास्त्र निर्देशित थे, शास्त्र और भाव के अनुरूप वो जैसा बताते थे वह वैसा ही करता था। इसलिए यह कहना कि सत्य कौन बताएगा, आचार्य ही उसके वाहक हैं। आचार्यों ने और शास्त्र में, इन हम जब शास्त्रों को पढ़ते हैं तो शास्त्रों में उनकी बाकायदे आइकनोग्राफी है, उनकी कथा में वो आइकनोग्राफी आती है और उस आइकनोग्राफी से जब हम मैच कराते हैं तो वो अक्षरशः मिलती हैं। अभी कुछ देर पहले चक्रवर्ती सर ने जिस तरीके से कहा वो ठीक कहा। आदि पुराण में ये कथा आती है कि पंच मुष्टिक केश लुंचन की जगह चार मुष्टिक केश लुंचन उन्हें की बात हुई, क्योंकि पांचवें पे उन्हें इंद्र ने रोका, कहा कि सर आप तो और फिर वही वह जो कथा है, फिर उनके कंधे पे आप देखें कि केस लटाएं लट कंधे पे दिखाई पड़ती है और वो पहचान बनती है धीरे धीरे। तो इस तरीके से हम कह देना कि ये सारा कुछ, हाँ ये जरूरी है कि तीर्थंकर दो ही आकार में बने, या तो काय सर्ग में बने या तो ध्यान मुद्रा में बने, और इन स्थितियों में वेरिएशन दिखाने के लिए थोड़ी सी लिबर्टी सौंदर्य की दृष्टि से, शैली की दृष्टि से कलाकार शिल्पी ले सकता है, लेकिन वह आचार्य के भावना के अनुरूप ही होगा। और इसीलिए मैंने कहा कि देवगढ़ का शिल्पी पूरी तरह आचार्य द्वारा अनुमोदित है, वह प्रयोगशाला है। प्रयोगशाला क्यों है, आपने देखा कि हजारों हजार मूर्तियां शांतिनाथ मंदिर के चार दीवारी में जड़ी हुई हैं, और इतनी मंदिर 40 मंदिर हैं, 40 मंदिर में मूर्तियां हैं। उसके अलावा इतने मूर्तियों के बनने का कारण क्या था, इसके बनने का कारण था कि आचार्य वहां पे पूरा जैन संघ, मेरा इस पे भी काम है, वहां के अभिलेखों उनके आचार्यों इस पे भी काम है मेरा, कभी विस्तार में इस पे भी बात की जा सकती है। लेकिन प्रश्न ये है कि यह मन में कतई भाव नहीं रखना चाहिए, सब कुछ शास्त्र निर्दिष्ट है। मैंने पहले ही शब्द मेरा था शास्त्र के दायरे में रहते हुए आचार्यों ने नवीन प्रयोग किए हैं। धन्यवाद सर। थैंक यू सर। थैंक यू, वर्ड बहुत छोटा है राजुल। यस मैम, नया वर्ड डिस्कवर करो अभी। कैसा लगा राजुल मैम को, कैसा लगा प्रेजेंटेशन? मैम आई ऑलवेज मिस कि मैं कभी डिपार्टमेंट के छोटी बच्ची होने के कारण बहुत सारे ट्रिप्स मैंने मिस, खुद स्वयं मिस किए हैं, बट इस बार मैंने निश्चित किया कि मैं मेरी पूरी फैमिली के साथ डिपार्टमेंट के टूर को ज्वाइन करूंगी। हर्ष एक बार फिर से मैं सिन्हा सर का धन्यवाद ज्ञापित करती हूँ, सिन्हा सर को, जो कि बहुत छोटा शब्द है जैसे प्रिया मैम ने बोला है, बट फिर भी बहुत बहुत आभार सर आपका, आज आप हमारे साथ जुड़े और हमें देवगढ़ की यात्रा करवाई आपके प्रेजेंटेशन के जरिए। एंड आई रिक्वेस्ट ऑल द ऑडियंस टू कम ज्वाइन अगेन टुमारो फॉर द सेम सेशन बाय सिन्हा जी एंड ऑन अनदर टॉपिक। ही विल बी टेकिंग अस टू खजुराहो ट्रिप थ्रू आवर मोबाइल्स एंड लैपटॉप। So I request everybody to join tomorrow again at 8 p.m. and live on YouTube also. Now I request Ravi Tandon. On Facebook also. Now I request Ravi Tandon sir to play the Shuddhatam song. जो सिन्हा जी हमारे तीर्थंकरों की बात कर रहे थे और तीर्थंकर हमें क्या कहना चाहते हैं, that we will listen through this Shuddhatam song. Over to you, Ravi Tandon sir. Rajul, सिन्हा साहब ने अपने presentation में बताया कि अदर पीपल ऑल्सो कैन राइज टू द लेवल ऑफ केवली एंड हाउ टू राइज दिस सॉन्ग प्रेजेंट। थैंक यू ऑल ऑडियंस मेंबर्स, थैंक यू ऑल, थैंक यू राजुल, वंडरफुल मास्टर ऑफ सेरेमनी यू हैव डन, थैंक यू शांति सर, वी लुक फॉरवर्ड टुमारो, थैंक यू नितिन फॉर बीइंग आवर को होस्ट, थैंक यू शुगन सर, थैंक
Thank you, audience members. Over to Ravichandran sir and Shubh Ratri to everybody. Mera dham Shuddhatam hai mera naam Matra janana mera kaam Mukti puri hai mera dham Milta jahan poorn vishram Shuddhatam hai mera naam Matra janana mera kaam Mukti puri hai mera dham Milta jahan poorn vishram जहाँ भूख का नाम नहीं है जहाँ प्यास का काम नहीं है खांसी और जुकाम नहीं है आदि व्याधि का नाम नहीं है सत शिव सुंदर मेरा धाम शुद्धातम है मेरा नाम मात्र जानना मेरा काम शुद्धातम है मेरा पर भेद विज्ञान करेंगे निज आत्म का ध्यान करेंगे राग द्वेष का त्याग करेंगे चिदानंद रस पान करेंगे सब सुख दाता मेरा धाम शुद्धातम है मेरा नाम मात्र जानना मेरा काम मुक्ति पूरी है मेरा धाम मिलता जहां पूर्ण विश्राम जय जिनेंद्र जय जिनेंद्र सभी को धन्यवाद जय जिनेंद्र जय भारत जय जिन शासन सर मीटिंग क्लोज कर लेला सर